हे गाइस, मेरा वे नवीन आप देख रहे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi 15 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है किसी भी चीज़ का, तो आप चाहते हैं कि आप साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करें, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन करिएगा एंड नीचे में साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। एंड उसके बाद यहाँ से आप एडजस्ट कर दीजिएगा वॉल्यूम्स को, मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप फुल इंक्रीज़ कर दीजिएगा। एंड चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। तो इस टाइप से आप जैसे ही सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो वही इसी आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।